क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट एक बहुत ही कॉमन कंजेनिटल एनोमली है जो बच्चों में पैदाइशी तौर पे ये डिफेक्ट होता है। और इसमें होता ये है कि जी होंठ जब बच्चा माँ के पेट के अंदर बन रहा होता है तो होंठ कुदरती तौर पे वो यूनाइट नहीं हो पाता, होंठ और तालू, और वो एक डिफेक्ट एक रह जाता है जिसको हम क्लेफ्ट कहते हैं। मेडिक्स हॉस्पिटल इन बच्चों के लिए क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट की ट्रीटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफर करता है। डॉक्टर असलम राव के पास स्पेशली आई बच्चे का ऑपरेट करें गुजरात से। मुझे यहाँ किसी ने रेफ़र किया था, उनके बच्चे का भी ऑपरेट हुआ था, तो मैं इसका रिज़ल्ट बड़ा अच्छा ही डॉक्टर का, इसलिए मैं गुजरात से यहाँ आई हूँ अपने बच्चे को ऑपरेट कराने के लिए। जी इधर ना पहले एक दोस्त ने ना ऑलरेडी ट्रीटमेंट करवाया तो उनका भी बच्चे का यही मसला था, तो मेडिक्स हॉस्पिटल को उन्होंने बताया था, डॉक्टर असलम राव की तरफ उन्होंने रेफ़र किया था। तो इधर आए हैं माशाल्लाह, तो काफ़ी कोऑपरेट किया डॉक्टर साहब ने भी, और इसके लिप्स का और क्लेफ्ट का जो दोनों को ऑपरेट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह अब ठीक है। मैं रहीना खान से आई हूँ। उन्होंने बोला गया कि लाहौर जो हॉस्पिटल है वहाँ पर अच्छा इलाज किया जाता है। मेडिक्स हॉस्पिटल का नाम है, बहुत यानी कि अच्छी इज़्ज़त वगैरह दे रहे हैं, बच्चों की काफ़ी वो कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला आज मेरे बेटे का ऑपरेशन होगा। काफ़ी बच्चों का यहाँ से होकर गया और कामयाब भी गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान फ़रहान खान। नाज़रीन, इस वक्त हम मेडिक्स हॉस्पिटल में मौजूद हैं और आपको बताते चलें कि ये हॉस्पिटल ख़ास तौर पे क्लेफ्ट पैलेट के हवाले से पाकिस्तान का बहुत ज़बरदस्त नाम है। आज हमारे साथ डॉक्टर असलम राव साहब हैं, उनसे हम जानेंगे और ख़ास तौर पे जो क्लेफ्ट पैलेट के जो इश्यूज़ हैं उसके हवाले से भी बात करेंगे, और मेडिक्स हॉस्पिटल के अंदर जो सर्विसेज दी जा रही हैं उसके हवाले से बात करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम। फरहान साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। डॉक्टर साहब, आज हम मेडिक्स हॉस्पिटल में आए हैं, क्लेफ्ट पैलेट के जो ऑपरेशन आप कर रहे हैं, थोड़ा सा मुझे बताइए क्लेफ्ट का जो इशू है आपका क्लेफ्ट और पैलेट का, ये क्या है? लोग परेशान हो जाते हैं तो उनको क्या करना चाहिए? क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट एक बहुत ही कॉमन कंजेनिटल एनोमली है जो बच्चों में पैदाइशी तौर पे ये डिफेक्ट होता है। और इसमें होता ये है कि जी होंठ जब बच्चा माँ के पेट के अंदर बन रहा होता है तो होंठ कुदरती तौर पे वो यूनाइट नहीं हो पाता, होंठ और तालू, और वो एक डिफेक्ट एक रह जाता है जिसको हम क्लेफ्ट कहते हैं। जिसकी वजह से एक तो ये कॉस्मेटिक डिफॉर्मिटी होती है कि वाज़े तौर पे नज़र आता है कि एक बच्चे का सामने से चेहरा उस तरह ख़ूबसूरत नहीं होता, और फिर क्योंकि अंदर तालू के अंदर भी एक क्लेफ्ट होता है जिसकी वजह से उसके खाने पीने का और फिर बाद में स्पीच का प्रॉब्लम होता है कि वो प्रॉपर डेवलप नहीं हो पाती। मेडिक्स हॉस्पिटल इन बच्चों के लिए क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट की ट्रीटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफ़र करता है। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 3-4 सालों से मेडिक्स हॉस्पिटल में ये प्रोग्राम शुरू किया गया स्माइल ट्रेन के ताबून से, और अब तक सैकड़ों बच्चों का ऑपरेशन फ्री किया जा चुका है, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी ट्रीटमेंट यहाँ पे ऑफ़र की जाती है और फ्री ऑफ कॉस्ट। बहुत से लोग जो होते हैं वो इस तशवीश में होते हैं कि जी ये प्रॉब्लम है, इसका सलूशन क्या होगा, हम कहाँ जाएंगे, किससे रब्ता करें। अच्छा, जो मेडिक्स से अगर किसी ने रब्ता करना हो तो उसका क्या तरीक़ाकार है? जब ये कोई भी बच्चा ऐसा क्लेफ्ट का पैदा होता है तो इनिशियली ये होता है कि उसको पीडियाट्रिशियन असेस करते हैं। जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं वो देखते हैं कि इसके अलावा तो कोई और प्रॉब्लम नहीं है, और अगर कोई और प्रॉब्लम हो खुदा ना खास्ता तो उसके लिए फिर उस कंसल्टेंट के पास रेफ़र कर दिया जाता है। अदरवाइज़ जो सिंपल क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट ये प्लास्टिक सर्जरी के डोमेन में आ जाता है। उसमें हम करते ये हैं कि इनिशियल क्लेफ्ट लिप के साथ इनिशियल 3 मंथ्स हम इन बच्चों की आर्थोडोंटिक्स से, जो डेंटल डॉक्टर्स होते हैं, उनसे इनकी ट्रीटमेंट कराते हैं, जिससे इनकी जो शेप बहुत ज़्यादा डिसफिगर्ड होती है उसको वो ज़रा बेहतर हो जाती है। और 3 मंथ्स की एज में हम लोग ऑपरेट करते हैं क्लेफ्ट लिप को, और उसके बाद फिर 1 साल की उम्र में क्लेफ्ट पैलेट को ऑपरेट करते हैं, और इन बिटवीन वो पीडियाट्रिशियन की केयर में रहते हैं ताकि अगर खुदा ना खास्ता कोई प्रॉब्लम हो तो वो उनको देखते हैं।